अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ वजाद मुनव्वर। वीडियो शुरू करने से पहले जो लोग मेरी व्हाट्सएप ब्रॉडकास्ट में ऐड होना चाहते हैं वो मुझे मेरे व्हाट्सएप के ऊपर अपना नाम और अपना शहर का नाम मुझे मैसेज कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर है 032242551313। आपने सिर्फ अपना नाम और अपने शहर का नाम जो है वो मुझे मैसेज करना है। इस वीडियो के नीचे कमेंट में आपने पोस्ट नहीं करना। व्हाट्सएप ब्रॉडकास्ट में मैं डेली बेसिस पे कोई ना कोई आर्टिकल जो कि लवबर्ड से म्यूटेशन से रिलेटेड होता है, उनकी ब्रीडिंग से रिलेटेड होता है और उनके तमाम जितने भी मसले मसाइल उनसे रिलेटेड जो है वो कोई ना कोई आर्टिकल जो है मैं ब्रॉडकास्ट में शेयर करता रहता। तो सबसे पहले जब मैं अपने बेडरूम के अंदर सुबह सुबह एंटर होऊंगा तो सबसे पहला मैंने काम क्या करना है कि जब मैं आऊँगा तो मैंने जो मेरे लेफ़्ट साइड के ऊपर आप ये ब्रीडिंग बॉक्सेस देख रहे हैं, इन सबको वन बाय वन मैं खोल के चेक करूँगा कि इनके अंदर क्या अपडेट है। किसी ने अगर एग्स ले किए हुए हैं तो मैं उसके एग्स चेक करूँगा। अगर किसी के चिक्स हैं तो उसके चिक्स को सबको देखूँगा कि कोई चिक्स जो है वो कोई बीमार तो नहीं है, कोई उसको मसला तो नहीं हुआ, वह फीड हुए हुए चिक्स या नहीं हुए हुए। और मुख्तलिफ जो मुझे कोई मसला पेश आ रहा है तो उसको मैंने फ़ौरन हल करना है। कुछ लोगों का सवाल ये होता है कि अगर हम अपने बर्ड्स का जो है वो बॉक्स चेक करें तो वो डिस्टर्ब हो जाएंगे या अपने चिक्स को फीड कराना छोड़ देंगे या अपने एग्स से उड़ जाएंगे। तो इससे कुछ भी नहीं होता। मैं डेली बेसिस पर अपने जो है वो ब्रीडिंग बॉक्सेस चेक करता हूँ और मेरे बर्ड इससे डिस्टर्ब नहीं। मुझे डेली बॉक्स चेक करने का फ़ायदा क्या होगा? ये जो आप सबसे टॉप के ऊपर ब्रीडिंग बॉक्स देख रहे हैं, इस पेयर में पहले दो क्लचेस जो थे मेरे पास वो इनफर्टाइल थे। मैंने इसके नीचे दूसरे पेयर के फर्टाइल एग्स रख दिए और उन बच्चों को इसने हैच करके पालना शुरू कर दिया। लेकिन जब वो बच्चे पिन फेदर्स के ऊपर आए, इस पेयर में दोबारा लेना शुरू कर दिया। मोस्टली होता ही है कि जो चिक्स हैं वो एग्स को कुछ करते नहीं है, लेकिन इसके केस में ये हुआ कि वो जब मैंने बॉक्स चेक किया तो वो एग नहीं करके और वो टूटा हुआ एग था। तो इसी दौरान मेरे पास एक और पेयर है जो कि फॉस्टर पर्पस के लिए ही लगा हुआ है। पसनाटा का पेयर है। पिछली वीडियोस में अगर आपने देखा हो क्वालिटी में इतना अच्छा नहीं है तो मैं उसको फॉस्टर यूज़ कर रहा हूँ। तो वो भी लेन कर रहा था, मैंने उसके एग्स उठा के इसके एग्स उसके नीचे रखना शुरू कर दिया। तो माशाल्लाह इस दफ़ा वो एग्स फर्टाइल भी हो गए। और उसके बाद मैंने ये किया कि मैंने इसके नीचे दूसरे पेड़ के जो मेरे पास इनफर्टाइल एग्स पड़े थे वो मैंने 3-4 एग्स इसके नीचे रख दिए ताकि इसकी साइकिल ख़राब ना हो। क्योंकि अगर हम इसी तरह एग्स उठाते रहेंगे एग पेड़ के नीचे से और वो एग ले करता रहेगा तो इस तरह जो फीमेल है उसकी हेल्थ कॉम्प्रोमाइज़ होती है। तो इसके नीचे मैंने ब्लू फिशरीज़ का जो पेयर था मेरे पास, उसके बच्चे फॉस्टर कर दिए थे जो कि बच्चे ऑलमोस्ट सेल्फ हो चुके हैं, वो एंड पे आप देख सकते हैं। और फीमेल इसकी अंदर है जो कि इनफर्टाइल एग्स किसी और पेयर के जो है वो उसके ऊपर बैठी हुई है। तो इस पेयर ने मेरे पास टोटल जो है वो 8 एग्स ले की है और इसके जो एग हैं मैंने दूसरी जगह पे फॉस्टर कर दिए हैं। यहाँ पे दूसरा पेयर है जिसके नीचे मैंने एग्स उसके फॉस्टर किए हुए हैं। तो माशाल्लाह से ये सब फर्टाइल हैं। इसी के साथ साथ चीज़ आपको दिखाता चलूँ कि अब यहाँ पे फॉर एग्जांपल एक पेयर है, इसके नीचे 2 चिक्स हैं। तो लेकिन आप देखें कि इसके चिक्स अगर मैं साइड पे करूँ तो नीचे इसके बहुत ज़्यादा गंद है जो कि बीठें वगैरह इकट्ठी हुई हुई हैं। तो ये गंद जो है अल्टीमेटली जो है वो बैक्टीरिया पैदा करता है, इसकी वजह से हमारे जो चिक्स हैं वो मर जाते हैं। तो अब मैं इसको करूँगा क्या कि मैं चिक्स को पकड़ूँगा और यहाँ पे मैंने एक रखी हुई चीज़ जिसके अंदर मैंने लकड़ी का बूरा डाला हुआ है। अब ये लकड़ी का बूरा आपको इजीली किसी बर्ड शॉप से भी मिल सकता है, यहाँ जहाँ पर जो लकड़ी का काम हो रहा हो वहाँ से भी मिल जाता है। तो अब मैं करूँगा ये कि इसके नीचे अंदर जो नेस्टिंग है इसको ऊपर से कुरेद के जितना गंद निकल सकेगा वो मैं निकाल लूँगा इस तरह से, ठीक है। तो अब थोड़ी सी नेस्टिंग निकालूंगा मैं जो कि गंद सारा बाहर आ चुका, ठीक है। अब अंदर से ये साफ़ हो गया। थोड़ी थोड़ी नेस्टिंग निकालनी है हमने, ज़्यादा नहीं निकालनी। और उसके बाद मैं ये लकड़ी का जो बूरा है ये इसके अंदर रखूँगा इस तरह से। दैट्स इट। और उसके बाद मैं चिक्स दोबारा इसके ऊपर रख दूँगा। अब अल्टीमेटली इसका फ़ायदा क्या होगा कि हमारे चिक्स जो है वो हेल्दी रहेंगे और वो बैक्टीरिया से जो है वो बचेंगे
और बीमार नहीं होना। आपने जो है बॉक्स की थोड़ी थोड़ी करके हर वीक सफाई करते रहना है, और जब आपके चिक्स जो है वो फ्लाई के काबिल हो जाएं तो आपने ये पूरा बॉक्स जो है वो नीट एंड क्लीन कर देना है, साफ़ कर देना है, और आपने केज के अंदर नई नेस्टिंग कर रख देनी है ताकि पेयर जो है वो दोबारा नेस्टिंग करके लेइंग के लिए तैयार हो जाए। उसका आपको फ़ायदा ये होगा कि आपके जो एग्ज़ आएंगे नए दोबारा, वो उसमें बैक्टीरिया जो है वो बॉक्स में नहीं पैदा होगा, और एग्ज़ जो है वो डेड इन शेल होने से बच जाएंगे, मुख्तलिफ जो है वो बीमारियों से बचेंगे। आपके जो चिक्स भी हैं, पेरेंट्स भी हैं, हर चीज़ का फ़ायदा होगा। अब इसी तरह जैसे मैंने ये पेयर जो है वो इसके मैंने चिक्स अलहदा किए इससे सेल्फ करके, तो इसके अंदर मैंने नई नेस्टिंग रखी जो कि इन्होंने विदिन 2-3 डेज़ जो है वो पूरा नेस्ट जो है अपना दोबारा बना लिया। इसके साथ साथ कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि आपके बर्ड रूम में होना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले ये एक एंटीबायोटिक है बीटा फार्म की, सीटाबेटिस का नाम है। कोई भी मसला आपके बर्ड रूम में आ रहा है जिसका आपको समझ नहीं आ रहा है कि इसका क्या हल है, या किसी बर्ड को फ्लू हो गया है या पेट ख़राब है, तो ये मेडिसिन जो है ये सेफ़ टू यूज़ है, ये आपके बर्ड रूम में जो है होनी चाहिए लाजमी। उसके बाद एग बाइंडिंग के मसले का हल जो है वो ये जेल है। ये 100% गारंटीड मसले का हल है, और ये जेल होना आपके बर्ड रूम में बहुत ज़रूरी है। कभी भी इमरजेंसी सूरत में आपको इसकी ज़रूरत पड़ सकती है। किसी फ़ीमेल को अगर एग बाइंडिंग हो जाए तो इस मसले का हल जो है वो ये जेल है। इसका तरीका इस्तेमाल ये है कि इसके अंदर एक आपको ट्यूब मिलेगी, और ट्यूब के साथ एक ये नोज़ल है। आपने ये ट्यूब खोल के नोज़ल इसके आगे लगानी है, और आपने इसका एक ड्रॉप जो है वो फीमेल की वेंट के अंदर डाल के उसको हल्का सा मसाज करना है, और 2 से 3 घंटे के अंदर अंदर जो है वो फीमेल एग पास कर देगी। तो ये जेल होना जो है आपके बर्ड रूम में बहुत ज़रूरी है। लिग्नोकेन जेल है, लिग्नोकेन 2% के नाम से इसको जो है किसी भी आपको ह्यूमन मेडिकल स्टोर से ये आपको जेल मिल जाएगी। उसके बाद यहाँ पे मेरे सॉफ्ट फूड के इंग्रेडिएंट्स हैं सारे, सिंबायोटिक, डी न्यूट्रिकल, सॉलिविट, डी ब्रीडर, ट्रू ग्रिट, एग एंड बिस्किट। और अगर आपने मेरी सॉफ्ट फूड की वीडियो नहीं देखी तो ऊपर आइकन के ऊपर आप जो लिंक आ रहा होगा आप वीडियो देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे मेरे पास जो है वो डायरी है मेरी, जिसके अंदर मैं सारे अपने रिकॉर्ड मेंटेन करता हूँ पेडिग्री के। और उसके बाद यहाँ पे मेरे पास जो है मेरे रिंग्स हैं, WM77 इज़ माई कोड, तो ये सारे मेरे पास इस वक्त रिंग्स हैं। और उसके साथ साथ यहाँ पे मेरे पास प्लास्टिक बैग है, जो कि अगर मैंने किसी बर्ड का DNA सैंपल लेना हो तो ये प्लास्टिक बैग्स मैंने यहाँ पे रखे हुए हैं। उसके बाद यहाँ पे मेरे पास एक मार्कर है, परमानेंट मार्कर, और एक टेप है। और इसकी ज़रूरत आपको पड़ती रहती है कि अगर आपने कुछ चिक्स ट्रांसफ़र किए हैं या कोई एग्स ट्रांसफ़र किए हैं तो आप बॉक्स के ऊपर निशान लगा दें, ताकि आपको इस चीज़ का याद रहे कि आपने इस पेयर के एग्स इस पे फलाने केज के नीचे ट्रांसफ़र किए हुए हैं। उसके बाद यहाँ पे मेरे पास एक टूल है, एग कैचर इसको कहते हैं, तो ये किसी भी अच्छी बर्ड शॉप से आपको मिल सकता है। एग कैचर इसको कहते हैं। इसका फ़ायदा ये होगा कि अगर आप हाथ से जो एग्स उठाते हैं उसमें आपके हाथ के प्रेशर से जो है एग टूटने का ख़तरा होगा, या आपके हाथ से गिरने का ख़तरा होगा। इससे ना एग टूटते हैं और ना जो है वो एग गिरता है इससे। तो आपको मैं एक एग वैसे ही पकड़ के दिखाता हूँ इससे कि इसका कितना फ़ायदा। अब फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पे मेरे पास एक एग है, इसको मैं इस तरह से पकड़ूँगा और इसको मैं जितना मर्ज़ी दबा लूँ, ये ना इसके अंदर से निकलेगा और ना ये एग टूटेगा। तो इसका ये फ़ायदा है। उसके बाद मेरे पास एक यहाँ पे वायर कटर है। वायर कटर का भी होना बहुत ज़रूरी है आपके बर्ड रूम में। किसी भी वक्त आपको कोई केज की वायर काटनी पड़ सकती है, कोई बर्ड जो है वो किसी तरीके से केज के अंदर फंस जाता है तो आपको काट के उसको निकालना पड़ेगा। तो ये भी इमरजेंसी सूरत में आपके पास होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे मेरे पास एक सीज़र है, तो सीज़र की भी आपको मुख्तलिफ़ चीज़ों के लिए जो है वो ज़रूरत पड़ सकती है, जैसे कि नेस्टिंग काटने के लिए या किसी और चीज़ के लिए। तो ये वो चीज़ें हैं जो कि आपके बर्ड रूम में होना बहुत ज़रूरी है। सो आई होप आप सबको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।